दोस्तों ये अल्टो कार है, क्योंकि सड़क ख़राब होने से इसमें नीचे का चैम्बर पे चोट आ गई और ऑयल लीकेज हो गया। ऑयल तो मैंने डाला लेकिन फिर लीक कर गया। काफ़ी दिन से ही चलता रहा, थोड़ी सी लापरवाही हो गई जिसकी वजह से इंजन में आवाज़ आ गई। और आप भी कभी ऐसी लापरवाही ना करें। अगर इंजन लीक हो, ऑयल लीक हो तो चेक ज़रूर कराएं। ये इंजन उतर रहा है, इसके बाद मैं दिखाता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या है। ये पार्ट 1 है, पार्ट 2 ज़रूर देखें आप। पार्ट 2 जल्दी अपलोड करेंगे। ये इंजन उतर गया और इंजन उतारने की वजह से एसी की गैस भी पूरी रिलीज़ करनी पड़ी। ये गियर बक्सा निकल रहा है। और जब भी आप गाड़ी बनवाएं तो मैकेनिक से पूरा एस्टीमेट ज़रूर बनवा लें, क्योंकि मैकेनिक बताते हैं 10,000 और लगा देते हैं 25,000। ये है प्रेशर प्लेट, ये है क्लच प्लेट और ये क्रैंक से मेन गियर है स्टार्टर, इसी गियर में अटैच होता है जिससे सेल्फ मारते हैं तो ये गियर को सेल्फ राउंड करता है जिससे इंजन स्टार्ट होता है। ये मेन गियर निकल गया, ये क्रैंक है। ये क्रैंक के ऊपर का कवर है, इसमें एलसी होती है कि ऑयल लीक ना करे। ये चैम्बर है, ये आया मेन पार्ट क्रैंक। ये कनेक्टिंग रॉड खुल रहा है। ये मेन है बेरिंग, इसी पे तार आ गया जिसकी वजह से गाड़ी में आवाज़ आ गई। और अगर ना खोला जाता तो चैम्बर तोड़ देती। ये मेन 3 जो बुशेस हैं इसमें क्रैंक टाइट है। और भी बहुत से पार्ट खुले हैं, टाइमिंग और आगे का पूरा सिस्टम, लेकिन वीडियो लंबी हो जाती है तो इसलिए मेन सिर्फ हम आपको दिखा रहे हैं।
पिस्टन को नहीं छेड़ा गया है, पिस्टन अभी ओरिजिनल है, हाफ इंजन खुला है। और एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें, अगर आप इस तरह से इंजन खुलवाते हैं तो पिस्टन जिस पोजीशन पे है उसी पोजीशन पे रहने दें। अगर मैकेनिक ने पिस्टन को दबा दिया तो वाल टेढ़ा हो सकता है, ये चीज़ ख़राब थी। ये चैम्बर है, ये क्रैंक इससे खराद मशीन पे बनता है, लेथ मशीन पे, जिससे पॉलिशिंग होती है। इस पर भी दाग पड़ गया था। पूरा बनाते हुए नहीं दिखा पाए, लेकिन हल्का सा आपको दिखा दे रहे हैं कि इस तरह से क्रैंक बनता है। ये पॉलिश कर रहे हैं।